गाइस, जैसे कि आपको पता है मेरा नाम है त्रुणाली। तो आपका स्वागत है मेरे न्यू वीडियो में। तो आज मैं आपको बताऊंगी दो हाथ से कैसे बनाते हैं पंछी। चलो, तो सबसे पहले आपको दो हार्ट बना लेना। ऐसे बना लो। और फिर ऐसे कुछ लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और फिर नीचे से ना ऐसे कर लेंगे, और ऊपर उल्टा यू बनाना है। ऐसा यू बना लेना दो। और ऐसे चोट बना लेनी है। तो क्या आप भी प्याज के छिलके को फेंक देते हो? तो इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल नहीं फेंकोगे प्याज के छिलके। और फिर आँखें बना लेनी है। चलो, ये तो हो गया, ड्राइंग तो बन गई, लेकिन ड्राइंग को तो कलर करना ही पड़ेगा ना। तो अभी मैं मिलती हूँ कलर लेके। तो गाइस, मेरा कलर आ गया है। चलो कलर करते हैं। तो अब मैं मिलती हूँ एक कलर लेके। चलो, ये कलर आ गया है, रेड कलर, रेड। इसको चोंच के ऊपर करना है, चोंच। तो अब मैं मिलती हूँ ब्राउन कलर लेके मिलती हूँ। तो आ गया है मेरा ये ब्राउन कलर। तो गाइस, अब मुझे चाहिए होगा और एक बार रेड कलर। तो मुझे मिल गया है रेड कलर। चलो, हमारा तो बन गया। चलो, अभी मैं आपको दिखाती हूँ। देखो कितना अच्छा बना है ना। ठीक है, लाइक करना और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।